हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल PISNS। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ आपकी 3 परेशानियों का कारण सहित समाधान, जिसमें वात, पित्त और कफ इन तीनों दोषों की वजह से जो परेशानियां आपको होती हैं वो क्यों होती हैं और उनका कारण। और ये मैं आपको 2 तरीके से बताऊंगी। एक तो आपको घरेलू समाधान बताऊंगी और दूसरा आयुर्वेदिक नुस्खे बताऊंगी, जिससे आप अपने इन तीनों दोषों को बैलेंस कर सके। यानी कि शरीर में आप लोगों को अच्छे से पता है कि शरीर में 3 दोष होते हैं और इन तीनों दोषों को बैलेंस रखना बहुत ही जरूरी है, जो कि वात दोष, पित्त दोष और कफ दोष होता है। आपको पता है, जब कभी भी वात दोष होता है, इसका मतलब है कि शरीर में बाय बादी बहुत ज्यादा हो गई है, जिसकी वजह से जोड़ों में दर्द, हाथ में दर्द, पैर में दर्द, कंधे में दर्द, ये हर तरीके के दर्द किस वजह से होते हैं? वात की वजह से होते हैं। और वात रोग जो होता है वो सर्दियों में बहुत ज्यादा हो जाता है, इसलिए सर्दियों में वात रोग को ठीक करने के लिए आपको सबसे पहली चीज तो ये करनी है कि बाय बादे की चीजें तो बिल्कुल भी नहीं खानी है। अब बाय बादे की चीजें कौन सी होती हैं जिससे आपको गैस बहुत ज्यादा बनती है? जैसे कढ़ी, गोभी, अचार, चावल, दही, केला, गोभी, इन चीजों का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। और दूसरी चीज आपको क्या करनी है वात रोगों को ठीक करने के लिए, कि जब आप खाना खाते हैं तो उसके बाद एक चुटकी अजवाइन ले लें और उसे गर्म पानी के साथ खा लें। तो उससे क्या होगा कि आपको वात से संबंधित रोग नहीं होंगे। और दूसरी चीज, जब आप रात के समय सोते हैं तो उस टाइम आधा चौथाई चम्मच मेथी दाने भिगो दें और उसे सवेरे उठकर छान कर और उसे पी लें और मेथी दाने को चबाकर खा लें, क्योंकि इस समय सर्दियों का टाइम है। और दूसरी चीज, अगर गर्मियां हैं तो सिर्फ पानी को पी लें, मेथी के दानों को चबाकर ना खाएं। अब दूसरी चीज आती है पित्त। देखिए, पित्त अगर किसी इंसान के शरीर में बहुत ज्यादा बनता है तो इसका मतलब है उसको पेट से रिलेटेड परेशानियां ज्यादा होती हैं और उसको पसीना बहुत ज्यादा आता है, गुस्सा भी बहुत ज्यादा आता है और पेट से रिलेटेड कोई ना कोई परेशानी हमेशा ही बनी रहती है। और गैस और एसिडिटी जैसी परेशानियां तो उसे बहुत ही ज्यादा होती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि ऐसी कोई भी चीज नहीं खानी है जो आपको गैस बनाती हो। यानी कि जो मैंने अभी वात में आपको चीजें खाने से मना करी है, वो चीजें आपको गैस यानी पित्त जिनको ज्यादा बनता है वो उन लोगों को भी इन चीजों को नहीं खाना है। दूसरी चीज, उन्हें अपने खाने में रिफाइंड ऑयल का प्रयोग करना बिल्कुल ही खत्म कर देना है। उसकी जगह आप गाढ़ा तेल खाएं। इसका मतलब है आप कैनोला ऑयल खा सकते हैं, सरसों का तेल खा सकते हैं, आप जैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह के तेल आप अपने डेली लाइफ में यूज कर सकते हैं। अब आपको ऐसी चीज बताती हूँ जिससे आपको गैस बने ही ना। तो आपको क्या करना है कि खाना खाने के तुरंत बाद थोड़ी सी अदरक लीजिए और उस पर काला नमक या सेंधा नमक मिला लीजिए और उसे चबा चबा कर धीरे धीरे खाइए और उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना पानी पी लीजिए। तो उससे क्या होगा, आपको एसिडिटी नहीं बनेगी और जो आपको पित्त से रिलेटेड परेशानियां होती हैं वो आपको नहीं होंगी। अब तीसरा दोष आता है और वो कौन सा दोष है? वो है कफ दोष। यानी कि सर्दियों में वात और कफ ये दोष बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। यानी कि गैस की समस्या सर्दियों में थोड़ी सी कम होती है और वात और कफ ये दोष बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं सर्दियों के समय में। तो आपको क्या करना है कि जो आप ठंडी चीजें हैं, एक तो उनका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। दूसरी चीज, अगर आपको कफ दोष ज्यादा है तो आप अपने खाने में सरसों का तेल इस्तेमाल करें, जैतून का तेल इस्तेमाल करें और अपने सर को और पैरों को हमेशा ढक कर रखें। यानी कि सर पर कैप पहन के रखें और
पैरों में सॉक्स पहन कर रखें। दूसरी चीज, अगर आपको कफ बहुत ज्यादा है तब आप पानी ठंडा बिल्कुल भी ना पिएं, आप नॉर्मल पानी पिएं या फिर पानी को गुनगुना करके पिएं और दिन में 4 बार इतना गर्म पानी पीना है आपको जितनी गर्म आप चाय पीते हैं। दूसरी चीज, यदि आप जिस टाइम भी आपको खांसी उठती है उस टाइम 2 चुटकी हल्दी लीजिए और 1 चुटकी चीनी लीजिए और उन्हें खा लीजिए और ऊपर से गुनगुना पानी पी लें। तो इससे आपका जो कफ की परेशानी है, खांसी की परेशानी है, सर्दियों में बहुत ज्यादा खांसी होती है, वो खत्म हो जाएगी। और दूसरी चीज, आप लोगों को रात के समय में भाप लेनी है विक्स डाल के गर्म पानी में और उसके बाद हथेली में सरसों का तेल रखना है और उसे दोनों नाकों से खींचना है ऊपर की साइड। तो आपको इस तरह की परेशानी यानी कि कफ दोष परेशान नहीं करेगा। तो ये तो थे घरेलू उपाय। अब मैं आपको बताती हूँ आयुर्वेदिक उपाय, तीनों चीजों के लिए सिर्फ एक ही, और वो है गिलोय का काढ़ा। देखिए गिलोय का काढ़ा किस तरह से बनाना है, कितना प्रयोग करना है, कैसे प्रयोग करना है, किस समय में किस व्यक्ति को कैसे गिलोय का काढ़ा लेना है, उसके ऊपर मैं वीडियो पहले ही बना चुकी हूँ। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उसे जरूर देखें। लेकिन इन तीनों ही बीमारियों में कारगर है अकेला गिलोय यानी कि गिलोय का काढ़ा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे कर दीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और साथ ही उन लोगों के साथ शेयर भी जरूर करें जिन्हें इसकी जरूरत है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।